अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आपके सामने मोहम्मद रमज़ान वल्द मोहम्मद शरीफ ज़िला टैक्स का रहने वाला आपके सामने 5 बोलियों का इख्तिताम करता है और 5 बोलियाँ शुरू करके और आपको सुनाता है। पहली आवाज़ है कि बिल्ली कैसे बोलती है। दीवार पर बिल्ली खड़ी है और नीचे बिल्ला खड़ा है। आपको हंसाने वाली बात कर रहा हूँ, ऐसे मस्त अपना जो कहते हैं ना कैसा आदमी है, ऐसी बात नहीं समझना हंसाने के लिए। वो बिल्ली खड़ी है ऊपर और नीचे बिल्ला खड़ा है, तो वो बोल रहा है, कैसे बोल रहा है। अब वो बिल्ली और बिल्ला झगड़ने लगे हैं, तो कैसे झगड़ते हैं। अच्छा, ये बात अब बिल्ली और बिल्ले की खत्म हुई। अब एक कौवे का डॉग का बच्चा है, वो पास से गुजर रहे हैं, तो वो आदमियों को कैसे भौंकता है। अब वो जो आदमी गुजर रहा होता है, तो वो कहता है, यार इसे तो मैंने कुछ कहा ही नहीं, वो क्यों मुझे इतना भौंक रहा है। तो जब वो भौंकते के गर्दन पर वो पाँव रखता है, तो कैसे आवाज़ निकलती है। अच्छा जी, अब बात है बत्तख की। बत्तख पानी में अपना चोगा या चारा कर रही है, तो कैसे कर रही है। जब कोई बच्चा उसको वटा और मारता है, तो वो कैसे भागती है। तो जब ये होगी बोलिए, और बाद में एक कौवे की है। कौवा जब कहाँ से आता है और घर में बैठता है, तो वो कहता है, बिल्कुल मेहमान आ रहा है। तो जब कोई फौत हो जाता है, तो कितनी जल्दी आके बोलता है। अब ये कौवे की बात खत्म हुई। अब 5वीं बोली है, वो आपके सामने है। छोटा बच्चा, छोटा बच्चा वो कैसे रोता है। जब रोता है तो कैसा, जब वो गिरता है चारपाई से, तो एक सांस में चला जाता है, तो फिर माँ उठाती है, तो कैसे चुप करता है। ये चारपाई पे खेल रहा है। ये आपके सामने थी और